इसलिए सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है कि डबल लब की साउंड कब प्रोड्यूस होती है हार्ट में। तो हार्ट साउंड लब की साउंड तब प्रोड्यूस होगी जब ब्लड ऑरिकल से वेंट्रिकल्स की तरफ जाएगा। कैसे? ऑरिकल से वेंट्रिकल की तरफ जाता है। और डब की साउंड तब प्रोड्यूस होती है जब ब्लड सेमिलुनर वॉल्व से होते हुए जाता है, यानी कि किसी भी आर्टरीज में फ्लो होता है जब ब्लड, तब किसकी साउंड प्रोड्यूस होगी? डब की साउंड प्रोड्यूस होगी। वॉल्व के अकॉर्डिंग बोल सकते हैं सेमिलुनर वॉल्व से होकर जो जाएगा। नेक्स्ट हार्ट मर्मर क्या है? व्हाट इज हार्ट मर्मर? डिफेक्ट इन्वॉल्व कॉजिंग हिसिंग साउंड। देखिए कभी कभी जैसे आपने देखा है ना, जैसे साइकिल से या फिर किसी भी बाइक से एक्सेट्रा से हवा जब निकलती है तो इस तरह की साउंड आती है। ठीक वैसे ही अगर हार्ट में अपोजिट डायरेक्शन में ब्लड फ्लो होने लगता है, वॉल्व के अपोजिट डायरेक्शन में, क्योंकि यहाँ पर जो ए बी ऑरिकल वेंट्रिकल वॉल्व होगा वो इस तरह से होगा, लेकिन अगर ब्लड ऐसे ना फ्लो होकर के कैसे से फ्लो होने लगा, उल्टा फ्लो होने लगता है, तब हिसिंग की साउंड आने लगती है। किसकी साउंड आती है? हिसिंग की साउंड आने लगती है। तो इसी हिसिंग की साउंड की वजह से जो डिफेक्ट क्रिएट होता है हार्ट में, जो डिजीज होता है, उसे हार्ट मर्मर बोला जाता है। देखिए डिफेक्ट इन वॉल्व कॉजेज हिसिंग साउंड व्हेन स्ट्रीम ऑफ ब्लड स्क्विड्स बैकवर्ड थ्रू वॉल्व। तो किसकी साउंड प्रोड्यूस होती है? हिसिंग की साउंड प्रोड्यूस होती है। ओके, नेक्स्ट हम समझते हैं पेरिकार्डियम, और या फिर इसके हार्ट की जो अदर पार्ट होते हैं, क्योंकि देखो हमारा जो हार्ट होता है ना वो रिब्स से अंदर होता है, क्योंकि रिब्स क्या करती हैं? हमारे इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराती है। ठीक है, तो एक वर्ड आता है इसमें पेरिकार्डियम, उसके बारे में जान लेते हैं। फाइब्रस पेरिकार्डियम एंड सीरस पेरिकार्डियम, दो तरह का पेरिकार्डियम में से डिवाइड किया गया है, जो दोनों आप यहाँ पर देख सकते हो। पेरिकार्डियम क्या है? बेसिकली जो हार्ट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने वाला एक आवरण होता है जो हार्ट के चारों तरफ होता है। ठीक है, तो सीरस पेरिकार्डियम सीरम से बना होता है, और फाइब्रस पेरिकार्डियम फाइबर से बना होता है। ठीक है, फाइबर लाइक रेशे जैसी संरचना होती है, उससे बना होता है। ठीक है, पेरिटल पेरिकार्डियम एंड विसरल पेरिकार्डियम, तो ये उस तरह से इसमें डिवाइड किया गया है। सीरस पेरिकार्डियम भी दो तरीके से डिवाइड किया गया है, एक तो पेरिटल पेरिकार्डियम, एक विसरल पेरिकार्डियम। और पेरिकार्डियल फ्लूइड, ये इसके अंदर जो होता है वो पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है। मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में से समझा देता हूँ। देखो जो हमारा हार्ट होता है ना, उसे चारों तरफ एक आवरण पाया जाता है ना। वो जो थैली लाइक स्ट्रक्चर होती है ना, उसे पेरिकार्डियम बोलते हैं। और ये पेरिकार्डियम क्या काम करता है? हार्ट को बाहरी जो शॉक लगती है ना, कभी ऐसे हम गिर गए या फिर कोई धक्का लग गया या फिर कोई चोट लग गई है ना, तो ऐसे छोटे मोटे इंसिडेंट में, और कभी अगर एक्सीडेंट भगवान ना करे किसी के साथ हो, तो उसमें भी ये हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। तो बाहरी आघातों से हार्ट को प्रोटेक्शन कौन प्रोवाइड कराता है? ये पेरिकार्डियम प्रोवाइड कराता है। ठीक है, और इसे पेरिकार्डियम के अंदर भी एक लिक्विड भरा रहता है, जिसे हम बोलते हैं पेरिकार्डियल फ्लूइड बोलते हैं। ठीक है, ये लिक्विड क्या कर लेता है? उस शॉक को एब्जॉर्ब